like this video and subscribe to my channel, and don't forget to click this bell button for my future uploads. Alright guys, a very good evening to every one of you. So कल मैंने अपना जो वीडियो अपलोड किया था उसमें मैंने आप लोगों को बताया था कि मैंने अपना बाइक में रेयर जो व्हील है उसको चेंज किया, रेयर टायर चेंज किया. सो पिछला वाला जो टायर था वो 180 साइज़ था, अब इस बार मैंने लगा दिया 200 साइज़. सो आगे से पिछले वाला से ये वाला टायर और भी ज़्यादा वाइड है. एंड सेकेंड ऑफ ऑल मैंने बाइक में स्टॉक एग्जॉस्ट लगवा दिया. अब बहुतों ने पूछा कि भाई स्टॉक एग्जॉस्ट क्यों लगाया, आफ्टर मार्केट एग्जॉस्ट ही अच्छा था. सो देखो, हाँ आफ्टर मार्केट एग्जॉस्ट तो अच्छा था, बहुत लाउड था. स्टॉक लगाने का एक ही रीज़न है कि स्टॉक बाइक जो रहता है ना उसका एक स्मूथनेस ही अलग होता है. सो बहुत आवाज़ सुन लिया, आप थोड़ा सा स्टॉक का भी मज़ा ले लो. दैट इज़ द ओनली रीज़न वाई आई हैव फिटेड द स्टॉक एग्जॉस्ट. और मैंने आज एक कम्युनिटी टैब में एक पोस्ट डाला था कि दैट डू यू गाइज वांट टू हियर द स्टॉक साउंड ऑफ दिस बाइक. वाओ मैन, रियली बाइक बहुत स्मूथ हो गया. सो आई गॉट लॉट्स ऑफ कमेंट ऑन दैट पोस्ट के सब सुनना चाहते हैं. तो सोचे घर में चुपचाप बैठे थे और कल बाइक लाने के बाद कुछ वैसा राइड भी नहीं किया. सो जाते थोड़ा सा हल्का साइड में थोड़ा राइड करके आते, थोड़ा आप लोगों को स्टॉक का साउंड भी सुना देंगे. ओह माय गॉड, आई एम लविंग द स्टॉक एग्जॉस्ट. इसका साउंड बहुत ही स्मूथ काइंड का है और बाइक का वाइब्रेशन भी बहुत कम हो गया है, मतलब वाइब्रेशन है ही नहीं एकदम. कुछ दिन स्टॉक लगाकर चलाते हैं, मज़ा लेते हैं स्टॉक का, उसके बाद फिर एग्जॉस्ट लगा देंगे, कोई टेंशन नहीं है. चलिए अभी जाते राइट की तरफ. हम लोगों का जो सोसाइटी है ये उसका सेकेंड गेट बन रहा है. अब देख ही सकते हैं यहाँ पर सब लगा हुआ है पोस्टर्स वगैरह, जॉय विला. सो उसी का गेट बन रहा है, अभी कंप्लीट नहीं हुआ है. और इधर बाप रे, इधर रोड इतना खराब है, कैसे जाएंगे. ओह माय गॉड, यार इतना ख़राब हो गया इधर रोड. अभी अंडर कंस्ट्रक्शन है ना, इसलिए. और एक बात आप लोगों को बताना है, कल वाला जो वीडियो मैंने डाला था यूट्यूब पर उसमें मैंने दिखाया कि मेरा दोस्त अली जिसने नया CBR फायरबेट ख़रीदा है, अपना नया फर्स्ट सुपर बाइक ख़रीदा है. सो वो लोकल रोड से होकर बाइक लेके जा रहा था. तो बहुत ने कमेंट किया कि यार
ही डोंट नो हाउ टू राइड अ बाइक और ही इज़ नॉट राइडिंग द बाइक प्रॉपरली। सो गाइज मैं एक चीज़ बता देता हूँ, सही चला रहा था, ट्रैफिक इतना ज़्यादा था कि उसका बाइक ओवर हीटिंग हो रहा था और उसके वजह से वो जितना जल्दी हो सके ट्रैफिक को क्रॉस करने का कोशिश कर रहा था, इसलिए उसको उतना कट करना पड़ा, उतना ओवरटेकिंग करना पड़ रहा था। चलिए अब पूरा ओपन स्ट्रेच है, थोड़ा सा टांग के देखते हैं। अमेजिंग अमेजिंग मैन। आप तो आफ्टर मार्केट एग्जॉस्ट लगाऊंगा ही नहीं, स्टॉक में इतना अच्छा बाइक चल रहा है ना। चलिए आगे जाकर थोड़ा सा रोकते बाइक को, आपको एक प्रॉपर एग्जॉस्ट का साउंड सुनाते हैं। चलिए इधर ही रोक देते, रोड अपना ही है, कोई नहीं है, पूरा क्लियर रोड है। ओके द रोड इज ब्लॉक नाउ। Alright, so here's my mighty beast with the stock exhaust. So अच्छा लग रहा है बाइक, अच्छा लग रहा है ना? स्टॉक वाला अच्छा लग रहा है या आफ्टर मार्केट एग्जॉस्ट वाला अच्छा लग रहा है? और पीछे में भी मैंने इसका जो ये है I mean जो मडगार्ड है वो भी लगा दिया। सो मडगार्ड थोड़ा सा टेढ़ा लगा है, उसको भी फिक्स कर देंगे। और आप देख सकते हैं इसका टायर बहुत ही वाइड है, 200 टायर है, 200 साइज़ का। सो पिछला वाला से बहुत ही मोटा है ज़्यादा। सो चलिए आपको एक बार इसका स्टॉक का एक बार साउंड सुनाते हैं रेव करके। ये गया चाबी अंदर, किलर स्विच, सेंसर लाइट, जब तक ना ऑफ हो तब तक स्टार्ट करना सही नहीं होगा। ओके एक वॉक अराउंड भी ले लेता हूँ। बीस्ट, और यहाँ पर मैंने यहाँ पर अरबिक में लिखाया है माशाल्लाह। सो ये वाला जो कोट है इसको मैंने एक दूसरा हायाबुसा पे देखा था, उसमें भी लिखा था माशाल्लाह। सो मैंने भी सोचा था जब मैं भी कोई सुपर बाइक खरीदूँ या हायाबुसा ही खरीदूँ, एज इट वाज माय ड्रीम टू हैव अ सुपर हायाबुसा, सो तब मैं मेरा बाइक के भी ऊपर लगाऊंगा माशाल्लाह। तो चलिए आपको एक बार रेव करके इसका साउंड सुनाता है। बट रिमेंबर वन थिंग, जब भी आप रेव कर रहे होंगे आपका बाइक, तो मेक श्योर टू ड्रॉप द बाइक ऑन द फर्स्ट गियर। ओह सॉरी सॉरी सॉरी, स्टैंड में रहता है तो फिर नहीं होता है, स्टैंड में रहता है सुपर बाइक, तो अगर आप गियर में डालते हो तो बाइक बंद हो जाता है। इट वॉज माई मिस्टेक। चलिए और एक बार स्टार्ट करते हैं बाइक को, बस। बस हो गया। सो गाइस चलो अभी चलते हैं घर। आपको सुना दिया एग्जॉस्ट का साउंड। वैसे तो स्टॉक एग्जॉस्ट का आवाज़ नहीं है कि उतना करके रेव करके सुनाना पड़ेगा, हल्का सा सुनाने से ही हो जाता है। सो चलिए अभी चलते हैं घर तक। अरे यार रुक जा यार, रुक जा। पूरा लद्दाख हो गया, लद्दाख लद्दाख।
गाइस चलो आगे सोसाइटी के अंदर एक हल्का सा शॉर्ट वीडियो था, बस स्टॉक एग्जॉस्ट था उनका। तो आई होप आप लोगों को अच्छा लगा होगा। अगर अच्छा लगा है तो लाइक कर देना, कमेंट कर देना और मुझे आइडिया देना कि और क्या नया नया वीडियो आप लोगों के लिए बनाऊँ। जैसे कि स्टॉक एग्जॉस्ट का वीडियो बनाने के लिए आप लोगों ने बोला, मैंने बना दिया। एंड 98,000 सब्सक्राइबर्स हो गया और 2,000 बाकी है, तो जल्दी जल्दी सब्सक्राइब कर दो जिन्होंने सब्सक्राइब नहीं किया। एंड चलिए, I'll see you guys in the next video. Till then, please subscribe. Bye.